We're live. A very good afternoon to all our live audience who has joined us today. We are extremely grateful to have Mr. Priyankji joining us today to discuss the challenges for children in India post-lockdown. So to quickly just briefly introduce our audience to ICANN, India Coven Action Network is an initiative to help underprivileged communities that have been hardest hit due to COVID-19. It is a unique movement to combat the pandemic through an online platform which connects those who are in need of help and those who can provide it. Our Coven Warriors work from home, activating their on-ground networks and mobilizing resource providers in order to connect the two and ensure that the vulnerable sections of society can also sustain themselves through these difficult times. Coven Warriors are spread across different states of India and are steadily growing day by day. Till date, Coven has impacted over 30,000 lives. Thank you, Priyankji. Today we have Mr. Priyank Kanunga, who is the chairman of the National Commission for Protection of Child Rights, Government of India. He's a graduate in science and comes from MP. He was assigned to work on education and was appointed the chairperson of NCPCR. He has worked on the reintegration of out-of-school children with mainstream education. In addition, he emphasizes on the principle of universality and inviolability of child rights and recognizes the tone of urgency in all child-related policies in the country. Thank you so much, Priyankji, for taking the time out today and joining us. So to quickly begin with our webinar today, we have received certain questions from the audience, and Priyankji will help address these concerns and share his views on the same. So in India, we cannot ignore the fact that street children are a reality. There are many vulnerable children without families who are orphaned, are abandoned, or are simply runaways. In addition, there are many children who have families but are still living on the roadside due to poor conditions. These children are begging on the streets. In this lockdown situation, if Priyankji, you could tell us what are some exceptional measures that we are taking to ensure the protection of these children? NCPCR ne lockdown ki shuruaat mein hi ये एडवाइजरी सारे स्टेट गवर्नमेंट्स को दी हुई है कि ये जो भी बच्चे स्ट्रीट्स पर हैं उनको ड्यूरिंग दिस कोविड-19 पीरियड उनको स्ट्रीट्स पे नहीं होना चाहिए और वैसे तो स्ट्रीट्स पे बच्चों को कभी भी नहीं होना चाहिए, स्ट्रीट चिल्ड्रन तो होना ही नहीं चाहिए, लेकिन अभी इस वक्त में जो भी बच्चे स्ट्रीट्स में हैं उनको शेल्टर्स में रखिए। अगर कहीं पर शेल्टर्स की कमी है, अगर कहीं पे चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशंस की कमी है या वहाँ पे जगह की कमी है, तो जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के सेक्शन 51 में देयर इज अ प्रोविजन टू डिक्लेयर अ प्लेस एज फिट फैसिलिटी फॉर द चिल्ड्रन। तो डीएम हैज द पावर टू डिक्लेयर एनी प्लेस ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ चाइल्ड वेलफेयर कमिटी टू डिक्लेयर एनी प्लेस फिट फैसिलिटी फॉर द चिल्ड्रन। सो बाय द CWC's ऑर्डर हम लोगों ने अपने एडवाइजरी में ये बात ऑलरेडी कही हुई है कि CWC की मीटिंग व्हाट्सएप पे कर लीजिए, CWC की मीटिंग किसी भी तरीके से इन्फॉर्म उनको करते हैं। और जो देश में इस वक्त 26,000 पुलिस स्टेशन और पुलिस चौकी और उन सभी में एक चाइल्ड वेलफेयर पुलिस ऑफिसर्स होते हैं, उन सभी देश के सभी डिस्ट्रिक्ट में एक स्पेशल जुवेनाइल पुलिस ऑफिसर होते हैं। तो ये एक चाइल्ड प्रोटेक्शन मैकेनिज्म इस वक्त देश में काम करता है और जरूरत है कि इन सारे बच्चों को जो भी फर्स्ट पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट बने वहां से किसी शेल्टर में रखना। और ये हम लोगों ने कहा हुआ है सारे स्टेट गवर्नमेंट्स को कि इन बच्चों का रिकॉर्ड प्रॉपर मेंटेन हो, जिससे कि पोस्ट लॉकडाउन, जब ये लॉकडाउन का पूरा सिलसिला खत्म होगा और जीवन दोबारा पटरी की तरफ लौटेगा, हम इन बच्चों को प्रॉपरली रिहेबिलिटेट करने के बारे में काम कर सके। तो इट मे बिकम एन अपॉर्चुनिटी फॉर देम ऑल्सो। Thank you, Priyankji. But one very common question that we received was, will arrangements be made for medical attention in case such children are displaying any symptoms of COVID-19? देखिए, जो भी mechanism सारे देश के लोगों के लिए, सारे बच्चों के लिए है, वही वही mechanism इन बच्चों के लिए भी काम करेगा।
और जैसे ही किसी बच्चे में किसी भी तरीके के सिम्टम्स दिखेंगे उसको हमको जो 1075 हेल्पलाइन है, जो लोकल पुलिस का हेल्पलाइन है, जो 1098 बच्चों के लिए स्पेशल चाइल्ड लाइन है, उनको इन्फॉर्म करना है, देन दे विल टेक केयर ऑफ इट. Another question is, what facilities will be provided in the shelter? Are there any special arrangements for the girl child and Divyang children? Definitely. जो temporary shelters हैं, उनमें ये हम लोगों ने advice किया हुआ है कि temporary shelters में ensure करें कि जहाँ कहीं भी लड़कियों के लिए facility बनाई जाए, वो exclusive हो. और वहाँ पे किसी प्रकार का ऐसा इंटरवेंशन ना हो जो उनको वल्नरेबल सिचुएशंस की तरफ दिखाए या उनकी सेफ्टी किसी भी तरीके से अफेक्ट हो सकती हो. साथ ही साथ जो चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशंस ऑलरेडी हैं देश में, इस वक्त लगभग 7,000 चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशंस काम कर रहे हैं, वहाँ पर हमने स्टेट गवर्नमेंट्स को ये इंश्योर करने के लिए बोला है कि किसी की भी ग्रांट्स ना रुके, तुरंत सबको जो भी ग्रांट्स उनकी पेंडिंग है वो मिल जाए. साथ ही राशन की कमी ना पड़े सभी जगह. ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने भी एक गाइडलाइन इश्यू की है इस महीने की शुरुआत में ही कि सभी जगह बच्चों को प्रॉपर सैनिटाइजेशन के बारे में बताया जाए और उनको हैंड सैनिटाइजर्स अवेलेबल कराया जाए, सोप्स पर्याप्त मात्रा में अवेलेबल कराया जाए, और सबसे ज्यादा जरूरी बात यह है कि उनको ओरिएंटेशन दिया जाए इस सारी सिचुएशन के बारे में, जिस पर जो हमारा चाइल्ड प्रोटेक्शन मैकेनिज्म है देश का वो काम कर रहा है. थैंक यू प्रियांशी. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन यही था कि क्या कुछ अवेयरनेस और एजुकेशन मेजर्स लिए जा रहे हैं इन बच्चों के लिए, तो आई थिंक यू हैव स्पोकन अ लिटिल अबाउट इट ऑलरेडी. देखिए, हम एक देश में चाइल्ड हेल्पलाइन है 1098, उनके सारे वॉलंटियर्स को डिस्ट्रिक्ट लेवल पे पैसेज इशू हैं, वो लोग काम कर रहे हैं बच्चों के बीच में. जहाँ कहीं ऐसी सिचुएशन में बच्चे थे उनको रेस्क्यू करने का काम उन्होंने किया है देश भर में. आंगनवाड़ी वर्कर्स जो सीधे सीधे बच्चों से कनेक्ट होते हैं वो अवेयरनेस जनरेशन के लिए काम कर रहे हैं. आशा कार्यकर्ता है वो अवेयरनेस जनरेशन के लिए काम कर रहे हैं. और मेरी गुजारिश यही है कि बच्चों को साइलोज में ना देखें, बच्चे को फैमिली की यूनिट के एक पार्ट के रूप में देखें. बच्चे तो पूरे के पूरे परिवार की भूमि है, तो बच्चों के लिए अलग से कुछ होना ना तो ठीक है और ना होना चाहिए. पूरे परिवार में ही बच्चों को शामिल करके हमेशा देखना चाहिए. तो आपने जैसे परिवार की बात की, तो हमारा अगला क्वेश्चन रिलेटेड टू दिस है कि अ लार्ज नंबर ऑफ माइग्रेंट वर्कर्स हैव टेकन टू द रोड टू रीच देयर होम्स एंड चिल्ड्रन माइट आल्सो बी ट्रैवलिंग विद देम विद देयर फैमिलीज, परिवार के साथ या अकेले भी वो ग्रुप में चल रहे हैं चिल्ड्रन. तो व्हाट वुड बी योर रिकमेंडेशन टू रिजॉल्व दिस इश्यू ऑफ चिल्ड्रन हु आर स्टक इन दिस? देखिए, हम लोगों ने 29th को लास्ट मंथ ये साफ साफ सारी राज्य सरकारों से कहा था, जो जहां है उसके वहीं रुकने की व्यवस्था करिए. अगर बच्चे फैमिलीज के साथ हैं तो इन द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ चिल्ड्रन उनको वहीं शेल्टर दीजिए. और इस COVID-19 के लिए केवल एक ही बचाव है कि जो जहां है वहां थम जाए. ये संयम का वक्त है, ये रुकने का वक्त है. जब रुकने का वक्त सबके लिए है तो बच्चों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए हमने सभी जगह ये अपील की है कि इन परिवारों को जहां है वहां रोक दिया जाए. और फिर अब तो देश भर में शेल्टर्स में बच्चे परिवारों के साथ रह रहे हैं, तो ये प्रॉब्लम तो लगभग बहुत हद तक सॉल्व हुई है कि बच्चों को ट्रेवल करना पड़ा है. लेकिन पोस्ट लॉकडाउन भी इस तरीके की स्थितियां ना बने, इसलिए राज्य सरकारों को पर्याप्त प्रिवेंशन लेना पड़ेगा. और पोस्ट लॉकडाउन बहुत सारी स्ट्रेटेजी पे कमीशन भी काम कर रहा है, मैं आपको आगे बातचीत में बताऊंगा. प्रेम जी, दूसरा क्वेश्चन भी इससे कुछ कुछ रिलेटेड है कि व्हाट अरेंजमेंट्स आर मेड फॉर द चिल्ड्रन ऑफ फैमिलीज हु आर इन्वॉल्वड इन सीजनल लेबर? ऐसे फैमिलीज का क्या ख्याल रखा जा रहा है? देखिए, जो भी जहां भी माइग्रेटेड है वो जहां रुक सकते हैं, जहां उनको शेल्टर मिल सकता है, चाहे वो सीजनल लेबर हो चाहे वो कॉन्ट्रैक्ट लेबर हो, उनको वहीं पे शेल्टर देने के लिए हम लोगों ने बोला है. और राज्य सरकारों ने कई जगहों पे उनको वहां पे शेल्टर देने का काम किया है. इनफैक्ट अब तो जो राशन की एक प्रॉब्लम आ सकती थी, फॉर्चुनेटली इस तरीके की प्रॉब्लम का सामना देश में नहीं करना पड़ रहा है, क्योंकि सरकार विदाउट होल्डिंग ऑफ एनी राशन कार्ड भी सभी को राशन अवेलेबल करवा रही है. बस हमको अपनी जरूरतों को सीमित करना है इस वक्त.
चाहे आप मिडिल क्लास के हो या अपर मिडिल क्लास के हो या लोअर मिडिल क्लास हो या निम्न आय वर्ग के लोग हो, सभी लोगों को इस वक्त अपनी जरूरतों को सीमित करना है। जब वो अपनी आवश्यकताओं को लिमिटेट कर लेते हैं तब प्रॉब्लम्स कम होती हैं। ऐसा सभी से आग्रह है कि अगर हम रुक के जहाँ है वहां थम के इस वक्त को निकाल सकते हैं तो वो सबसे अच्छा है। थैंक यू प्रिया। अगला क्वेश्चन है कि जो बच्चे, दिस इज अ यूनिक सिनेरियो, कि जो बच्चे स्पेशल होम्स या रेस्टिट्यूशन होम्स में बिकॉज ऑफ अ कॉन्फ्लिक्ट विद द लॉ, तो उनके लिए वहां पे वो होम्स में आर एनी मेजर्स बीइंग टेकन टू प्रिवेंट द स्प्रेड ऑफ COVID-19? देखिए, इस मामले में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा स्पष्ट एक ऑर्डर दिया था कि जो बच्चे पेटी ऑफेंसेस में है, पेटी ऑफेंसेस में बच्चों को बहुत ज्यादा रखने का कोई सेंस नहीं है, 3 महीने में तो उनकी वैसे भी बेल हो जानी है। अगर नॉन हीनियस क्राइम में जो बच्चे हैं उनको तो तुरंत वहां से निकालने के लिए एक स्टेट लेवल पे कमेटी ऑलरेडी बनी हुई है और उस कमेटी के पास प्रपोजल भेजा जाए और बच्चों को घर भेज दिया जाए। ये बहुत ही शुरुआती स्टेज की शुरू नहीं हो गया है, लेकिन उसके बाद जो बच्चे जहाँ हैं उनको वहां रखने के लिए, जैसा मैंने आपको बताया, चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशन जो 7,000 के तकरीबन है उनमें 290 के आसपास ये ऑब्जर्वेशन होम्स भी हैं। तो जो मेजर्स उनके लिए हैं वही मेजर्स इनके लिए हैं। बच्चे तो सभी जगह एक ही परिस्थिति में रहना है, तो उनको सावधानी, सुरक्षा, संयम, बचाव, यही एक तरीका है जो बच्चों को बताया जाए। थैंक यू। सावधानी, संयम, सुरक्षा, बचाव, दिस इज द की टू टैकल कोविड। प्रियांशी, द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, आर वी टेकिंग एनी एडिशनल मेजर्स फॉर द वेलबींग ऑफ चिल्ड्रन हु आर ऑलरेडी प्लेस्ड इन चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशंस? ये आई थिंक आपने थोड़ा तो कवर कर ही दिया है कि वी आर यूजिंग द सिमिलर मेजर्स विच आर यूनिवर्सली एप्लीकेबल। चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशंस के जो बच्चे हैं, प्रियांक जी आई थिंक आपका स्ट्रीमिंग थोड़ा रुक रहा है। कैन यू हियर मी नाउ? यस यस, बेटर, थैंक यू। देखिए, चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशन को लेकर कमीशन की पॉलिसी शुरुआत से ही जीरो टॉलरेंस की है और आप लोगों के साथ ये इंफॉर्मेशन शेयर करते हुए मुझे खुशी ही है कि देश में जो 7,000 चिल्ड्रन होम्स हैं, कमीशन ने रिसेंटली लॉकडाउन के कुछ दिन पहले ही उन सभी चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशंस के विजिट्स करा के और उनकी रिपोर्ट ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को दी है। एक भी होम ऐसा रजिस्टर्ड देश में नहीं है जिसके बारे में कमीशन को ना पता, और हम वहां पे जो जो प्रॉब्लम्स हैं उनको रेटिफाई करने के लिए हम डीएम्स के साथ लगातार संवाद करते हैं। आज की स्थिति में जो भी कंप्लेंट हमको मिली है, हमने इंश्योर किया है कि 24 आवर्स में उनका रिड्रेसल हो और कोशिश की है कि चाइल्ड प्रोटेक्शन मैकेनिज्म में काम करने वाले जो ऑफिसर्स हैं वो तुरंत वहां पे रीच आउट करें और प्रॉब्लम को सॉल्व करें। और बाय द ग्रेस ऑफ गॉड, अभी तक किसी भी रेसिडेंशियल फैसिलिटी में रहने वाले बच्चों की जो भी शिकायत हमारे पास आई है हम टाइमली उनको रिजोल्व करने में सफल हुए। आई थिंक यस, आवर ऑडियंस फील अ लॉट मोर पॉजिटिव अबाउट द वे थिंग्स आर गोइंग। थैंक यू फॉर डूइंग दिस वंडरफुल वर्क। Priyanchi, next question is, the audience wants to know, who are the key stakeholders involved in ensuring the well-being of the children post-lockdown? देखिए, सबसे पहले तो जो बच्चे street situation में हैं, उनके लिए या जो बच्चे vulnerable conditions में हैं, हर थाने में एक child welfare police officer है, हर जगह 1098 जहां उनकी रीच है उनके वॉलंटियर्स काम करते हैं, चाइल्ड लाइन के वॉलंटियर्स हैं। देश के हर डिस्ट्रिक्ट में डिस्ट्रिक्ट चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट बनी हुई है, एक डिस्ट्रिक्ट चाइल्ड प्रोटेक्शन ऑफिसर है जो मिनिस्ट्री ऑफ वुमेन एंड चाइल्ड के अम्ब्रेला के अंडर हर जगह काम करते हैं और ये सब सरकारी लोग हैं। हर डिस्ट्रिक्ट में एक चाइल्ड वेलफेयर कमेटी बनी हुई है जो इंश्योर करती है कि जो बच्चे इन नीड ऑफ केयर एंड प्रोटेक्शन है उनकी वेलबींग इंश्योर करने के लिए ऑर्डर्स दे सके और अथॉरिटीज को बता सके कि इनको ये क्या करना है। जो बच्चे इन कॉन्फ्लिक्ट विद लॉ हैं उनकी चिंता करने के लिए जुबेनाइल जस्टिस बोर्ड्स बने हुए हैं।
ये सारा का सारा मैकेनिज्म अभी भी इस वक्त भी पूरी ताकत के साथ, पूरी मुस्तैदी के साथ काम कर रहा है। देश भर की चाइल्ड वेलफेयर कमेटीज इस वक्त भी काम कर रही हैं और बच्चों की मदद के लिए सभी इमरजेंसी सर्विसेज अपनी प्रोवाइड कर रही हैं। थैंक यू प्रियम जी। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हाउ आर स्कूल्स हेल्पिंग डिसएनफ्रेंचाइज्ड चिल्ड्रन इन एजुकेशन ऑफ चाइल्ड राइट्स एंड अवेलेबल रिड्रेसल सिस्टम? सो दिस इज नॉट नेसेसरीली पोस्ट लॉकडाउन, बट ये थोड़ा जनरल क्वेश्चन है। देखिए, स्कूल्स में प्रियांक जी, आई थिंक योर स्ट्रीमिंग इज कटिंग ऑफ। आई थिंक प्रियांक जी इज फेसिंग अ नेटवर्क इश्यू। वी विल जस्ट ट्राई टू गेट हिम बैक इन अ कपल ऑफ मिनट्स। While Priyanji tries to just reconnect and join us, we'll just quickly play our Kovan song in the meantime. आशा टूटे नहीं, हौसला रूठे नहीं, साथ ये छूटे नहीं, मंजिल दूर नहीं। मानवता है पुकार रही, दिखाएं हम दरिया दिली। आई कैन, यू कैन, वी कैन, इंडिया कैन। छूटे नहीं, मंजिल दूर नहीं।
जगता है पुकार रही, दिखाए हम दरिया दिली। आई कैन, यू कैन, वी कैन, इंडिया कैन। आई कैन, यू कैन, वी कैन, इंडिया कैन। So apologies to the audience. Priyam ji is trying to connect to us, so that should just take a quick couple of minutes. I hope you all feeling a little inspired by our Kovind song. And if you think that you can contribute or volunteer in any way, please do check out kovindactionnetwork.in and register yourself. It would be a huge service that you would be doing. So in the meantime, till Priyamji joins us, let's just do a couple of things. Maybe you can all share your questions for him in the meantime in our chat. And it would be nice if you could all also share your lockdown experience in the meantime. We are getting a few questions for Priyamji. You can all also share how you've been coping with the lockdown. Are you doing something specific to deal with the lockdown, or are you making the most of your time? What have you been doing? Maybe we can just have a quick informal chat till then.
We just got an update. Ramji will be with us in a minute. Do keep your questions ready for him. So maybe we can have a short video clip till then, till Priyamji joins us, to keep ourselves occupied. India COVID Action Network ICANN Rambhav Maghi Prabodhidi Je Upadhyaksha राज्यसभा सदस्य श्री विनय सहस्त्रबुद्धे यांची एक उत्तम कल्पना. आपल्या देशामध्ये असणाऱ्या गरिबांची संख्या, आपल्या राज्यामध्ये असणाऱ्या आर्थिक दृष्ट्या मागासलेल्या परिवारांची संख्या हे लक्षात घेता या ठिकाणी आय कॅनचा एक उपयोग आहे. जे लोक गरीब आहे, आज संकटात आहे, अडचणीत आहे, समस्या आहे, त्यांनी या नेटवर्कचा उपयोग करून, या प्लॅटफॉर्मचा उपयोग करून समस्या मांडायच्या. आणि ज्यांना वाटतं की काही गरजूंना मला मदत करायची आहे, हे ईश्वरीय कार्य आहे, तर त्यांनी यामध्ये एक कोविड या संकटाशी लढणारा योद्धा म्हणून काम करायचं आहे. म्हणजे एकीकडे गरजू व्यक्ती आहेत आणि दुसरीकडे या गरजू व्यक्तीला हृदयापासून मदत करण्याची इच्छा असणारा योद्धा आहे. यासाठी महाराष्ट्रामध्ये हे प्लॅटफॉर्म तयार केलं आय कॅन. आता या प्लॅटफॉर्मचा उपयोग योग्य पद्धतीने झालं पाहिजे. महाराष्ट्रात श्री अमेय देशपांडे हे काम करतायत, मिलिंद धारवाडकर काम करतायत, प्रतीक करपे काम करतायत आणि अमित चव्हाण काम करतायत. तुम्हाला या माध्यमातून त्यांचे मोबाईल नंबर तर दिले जाईलच, पण आपण या आवाहनाच्या माध्यमातून अनेक लोकांपर्यंत जर हा प्लॅटफॉर्म पोहोचवला तरीही हा जो संकटाचा डोंगर आहे, हा संकटाचा हिमालय आहे, आपण सर्वजण हा संकटाचा हिमालय, हा संकटाचा गोवर्धन एकमेकाच्या सहकार्याने उचलू, संकटावर मात करू आणि गोरगरिबांना मदत करू. If you haven't checked out our website, do go on covidactionnetwork.in and see if you can contribute or volunteer in any way. It would be extremely positive in this time of COVID and times of trouble. We are still waiting for Priyamji to join in. I think I'm getting an update that he should be with us in a couple of minutes. Once again, apologies for the network issue. Till then, maybe we could continue our informal discussion in the chat as to how you've been spending your lockdown time. Mm-hmm.
We're getting some wonderful responses from our audience. Mrs. Divya Bhatia says, I think it is important for all of us to stay strong and remain convinced that this soon shall be over too. We'll go back to our regular life, enriched with this life experience that Corona has taught us, and keep this as a reminder that nothing can be taken for granted. I think she makes some very relevant points. We should take forward the learnings that this period has taught us and not go back to our old habits. Okay, Priyanji is with us. Oh, sorry, I'm extremely sorry. No worries, so glad to have you back. So we were just discussing about how schools are helping disenfranchised children in education of child rights and in education of available redressal systems. देखिए child rights को अलग से पढ़ाना ये तो बिल्कुल भी ठीक बात नहीं है. अभी तक जो mechanism है child rights के बारे में बच्चों को aware करने का वो teachers के साथ pedagogy का part, curriculum का part और कहीं ना कहीं उनके जो रूटीन करिकुलम है उसमें ही बच्चों को अवेयरनेस का सेंसिटाइजेशन का कंटेंट दिया जाता है. और इसके लिए नेशनल काउंसिल फॉर एजुकेशन रिसर्च एंड ट्रेनिंग जो NCERT है वो जब करिकुलम बनाता है करिकुलम फ्रेमवर्क बनाता है तो हमारे एक्सपर्ट्स भी उनके साथ बैठ के बात करते हैं और इस तरीके से करिकुलम में ही एक इंक्लूड किया जाता है चाइल्ड. Thank you. Another question, which is not necessarily post-lockdown, but still pertaining to child rights, is India's issue with child labor and what we are doing about it and how can we change this issue which has been going on for the last 70 plus years. देखिए child labor का जो issue है वो 70 साल से भी पुराना है. और जैसे जैसे हम लोग गुलाम हुए वैसे वैसे चाइल्ड लेबर का इशू बढ़ता गया. हालांकि इसके लिए आज की तारीख में जितना इफेक्टिव कानून है इतना इफेक्टिव कानून पहले कभी नहीं रहा. ये प्रॉब्लम सोशल नहीं है, ये प्रॉब्लम लीगल है और इसको बहुत ही इफेक्टिवली कानून के इम्प्लीमेंटेशन से ही खत्म किया जा सकता है. जहां तक कमीशन का सवाल है, कानून को इफेक्टिवली इंप्लीमेंट करने के लिए रिसेंटली हम लोगों ने एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर विद रेफरेंस टू चाइल्ड लेबर एक्ट एंड जुवेनाइल जस्टिस एक्ट और सबको एक साथ कैसे आप इंप्लीमेंट करेंगे वो बनाया है. और हम लोग कोशिश यही कर रहे हैं कि कानून की ज्यादा से ज्यादा इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन के माध्यम से ही चाइल्ड लेबर को प्रिवेंट करने की काम किया. दूसरी चीज जो इस पूरी प्रॉब्लम में समझ में आई है, जहां भी ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर पे किसी भी कारण से डिपेंड होता है वहां चाइल्ड लेबर के होने की संभावना होती है, चाहे वो सप्लाई चेन हो, चाहे वो डिस्पोजल का चेन हो या वो सर्विसिंग का चेन हो. तो इन चेन्स को क्लीन करने के लिए हम लोग इंडस्ट्री बॉडी से भी लगातार कॉन्टेक्ट करने की कोशिश करते हैं और सोसाइटी में अवेयरनेस तो एक बड़ा काम है ही जो करना चाहिए. लेकिन जहां कहीं भी कोई भी इंडस्ट्री डिपेंडेंट है अनऑर्गेनाइज सेक्टर पे तो उनको इंश्योर करना चाहिए कि उनकी सप्लाई चेन या डिस्पोजल चेन या सर्विसिंग मेंटेनेंस चेन सभी तरीके से चाइल्ड लेबर से फ्री. सो इन द फ्यूचर डू वी सी एनी रेगुलेशंस बीइंग पुट ऑन दिस ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर कंपनीज व्हिच यू नो एम्प्लॉय the unorganized sector and which results to child labor. Are there any regulations you see coming up? देखिए regulations और कानून तो दुनिया में बने हुए हैं और देश में भी बहुत effective कानून है. लेकिन भारत के साथ जब हम COVID-19 के बाद के और lockdown के बाद की भी बात करते हैं तो एक opportunity हमारे सामने है इस पूरे के पूरे challenge के बीच में. वो opportunity ये है कि दुनिया के लोगों का चाइना पे से विश्वास कम हुआ है और जो इंडस्ट्रियल हब मैन्युफैक्चरिंग हब चाइना में था अब वो दूसरे मुल्कों में शिफ्ट होगा. इस सब में भारत की भी अपनी एक हिस्सेदारी बनती है. तो भारत अपनी वो हिस्सेदारी ले सके इसके लिए हमको अपनी सप्लाई चेन्स को बिल्कुल क्लीन रखना होगा और एक बेहतर सर्टिफिकेशन मैकेनिज्म इस देश में काम कर सके
इसके लिए हम अथॉरिटीज के साथ काम कर रहे हैं कि देश का खुद का एक सर्टिफिकेशन मैकेनिज्म हो जो ये इंश्योर करे कि कोई भी बच्चे प्रोसेस में शामिल नहीं, हम लोग उस पर काम कर रहे हैं। That's wonderful to hear. Another thing that most of us would like to know about is, as you mentioned at the start of our conversation, that there are strategies post the lockdown is over. So what are those strategies that we are looking at? जैसे मैंने अभी आपको एक चाइल्ड लेबर के बारे में बात बताई, दूसरी चीज जो है आजकल ऑनलाइन जो है वो सारी क्लासेस लगना, ऑनलाइन पढ़ाई होना, ये बहुत ज्यादा शुरू हो रहा है। तो कमीशन का सबसे पहला तो ये है कि बच्चों के इमोशंस कहीं पूरी की पूरी डिजिटल दुनिया में खत्म ना हो जाए, उनको हमको बरकरार रखना है, बचा के रखना है। और जो इमोशनल क्वेश्चेंट है बच्चों के अंदर, वो उसके साथ ही बच्चे बड़े होंगे तो अच्छा रहेगा, ये कमीशन का सबसे ज्यादा मानना है इस वक्त। दूसरी चीज जो है, बच्चे वल्नरेबल हो रहे हैं जब वो, जैसे हम लोग ऑनलाइन क्लासेस की बात कर रहे हैं, तो बच्चों की इंफॉर्मेशन, बच्चों का डेटा, बच्चों के आईपी एड्रेसेस कहीं मिसयूज ना हो और बच्चे किसी तरह के खतरे में ना पड़े। हम लोगों ने रिसेंटली कल भी एक एडवाइजरी सारे देश के एजुकेशन डिपार्टमेंट्स को उसके रिगार्डिंग इशू की है कि बच्चों को किस तरीके से आप वल्नरेबल बनने से बचा सकते हैं। देश में इस वक्त लगभग 14.5 लाख स्कूल्स हैं, उनमें से 3.5-4 लाख प्राइवेट स्कूल्स हैं, ये नंबर वैरी करता रहता है, चेंज होता रहता है। 11.5 लाख के आसपास हमारे पास सरकारी स्कूल है। सरकारी स्कूल्स भी सभी तरीके के हैं, देश Tier 1, Tier 2, Tier 3 गाँव में, कस्बों में, देहातों में, ट्राइबल एरियाज में बटा हुआ है। तो इस पूरी की पूरी दौड़ में, इस जहाँ बहुत तेज गति से सारा का सारा डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर की तरफ बढ़ रहे हैं, तब वो बच्चे ना छूट जाए जिनके पास डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद नहीं है, उन बच्चों को ध्यान में रखना भी कमीशन का काम है। तो हम सरकारों को उसके बारे में रेगुलर इंटरवल्स पे प्रॉपर सजेशन दे पाए, प्रॉपर रिकमेंडेशन दे पाए, हम खुद को भी उसके लिए तैयार कर रहे हैं और अपने आप को टेक्निकली स्ट्रेंथन कर रहे हैं। ये बच्चे ऑनलाइन दुनिया में या इंटरनेट की दुनिया में खो ना जाए, ये सबसे बड़ी हम लोगों के सामने अभी चैलेंज है। और इस पूरे की पूरी सिनेरियो को अपॉर्चुनिटी में कैसे बदला जा सकता है, वो रास्ते हम लोग खोज रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कमिंग इन फ्रॉम द ऑडियंस इज अलोंग द सेम लाइन। वो पूछ रहे कि अर्बन एरियाज के स्कूल्स में, जैसे टियर 1 सिटीज में, तो स्कूल्स हैव अ साइकोलॉजिस्ट और समवन दैट दे कैन टॉक टू, द स्टूडेंट्स कैन टॉक टू व्हेन दे फेस पीयर प्रेशर और इश्यूज ऑन सोशल मीडिया, बुलिंग एटसेट्रा। टियर 2 और 3 के स्कूल्स में क्या हो रहा है एंड रूरल एरियाज में क्या हो रहा है टू हेल्प दीज चिल्ड्रन कोप विद दिस प्रेशर? देखिए, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात जो मुझे बच्चों के लिहाज से इस पूरे के पूरे लॉकडाउन के दौर में लगती है, वो ये है कि चाहे टीयर 1 शहर हो, चाहे टीयर 3 शहर हो या कस्बे हो, जो प्रॉब्लम हम लोग फेस कर रहे थे पिछले लगभग 1.5 दशक से, उसका हल हमको एक मिलना शुरू। जो बच्चों के साथ हम लोग, आप किसी भी साइकेट्रिस्ट से बात करिए, साइकोलॉजिस्ट से बात करिए, काउंसलर से बात करिए, सबसे पहली सलाह यही देते थे कि माता पिता को बच्चों के साथ समय देना चाहिए। तो मुझे लगता है कि पिछले लगभग 25 दिन में सभी माता पिता अपने बच्चों को समय देने में कामयाब हुए होंगे। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी तो परिवार के लोग आपस में बैठ के बातचीत करें, वो ज़रूरी। देश में इस वक्त जो ट्रेंड काउंसलर्स हम जिनको कहते हैं, या जो प्रॉपर एक साइकोलॉजी की फील्ड में डिग्री रखे होते हैं, स्कूल्स की तादाद में, उनका अनुपात में उनकी तादाद कम है। और इसलिए हम कोशिश करते हैं कि टीचर ही एक बहुत अच्छे काउंसलर की तरह बच्चे के साथ पेश आए, और टीचर ट्रेनिंग के दौरान ये सारी चीजें टीचर्स को बताई जाती हैं, सिखाई जाती हैं। इन सर्विस ट्रेनिंग जो टीचर्स की होती है, उनमें भी इन सब बातों पर विशेष जोर दिया जाता है। देश में इस वक्त कोई 80 लाख टीचर्स हैं। अब 80 लाख टीचर्स वाले इतने बड़े देश में,
हमको सबसे ज्यादा अपेक्षा टीचर्स से होती है कि वो बच्चों का एकेडमिकली और साइकोलॉजिकली दोनों तरीके से ध्यान, और वही हम लोग कोशिश करते हैं कि इस मैकेनिज्म को स्ट्रेंथ। थैंक यू प्रियम जी। वन क्वेश्चन इज कमिंग अबाउट ऑन ग्राउंड एग्जीक्यूशन। कपल ऑफ क्वेश्चंस है कि राशन ऑल्दो इज अवेलेबल, देर आर इश्यूज इन प्रोक्योरिंग इट फ्रॉम द डिस्ट्रीब्यूटर एंड देर इज राशन करप्शन दैट समवन हैज नोटिस्ड। सो दे आर सेइंग हाउ डू वी एज वॉलंटियर्स ऑन ग्राउंड टैकल दिस एंड हाउ डू वी एंश्योर दिस डजंट हैपन। देखिए, बच्चों के लिहाज से या फैमिली के लिहाज से जिनमें बच्चे शामिल हैं, कमीशन दिन भर काम कर रहा है, शाम को देर शाम तक हम लोग काम कर रहे हैं। जहां कहीं से भी हमको कंप्लेंट आती है कि राशन की कमी है या राशन नहीं पहुंचा है, हम लोग आपके नेटवर्क की भी मदद ले ही रहे हैं, और जहां सरकार की नेटवर्क से या सरकार के कारिंदों से मदद पहुँचाने में समय लगता होता है, वहाँ हम आपके नेटवर्क की जो आई कैन नेटवर्क है उसकी भी मदद ले ही रहे हैं। लेकिन जहां भी शिकायत हमको मिल रही है, हम तुरंत उसमें इंटरवीन कर रहे हैं और इंश्योर कर रहे हैं कि किसी भी तरीके की दिक्कत ना हो। तो जो वॉलेंटियर सुन रहे हैं वो भी प्लीज कमीशन को मुझे मेरे ईमेल आईडी पर या आपके नेटवर्क पे, आई कैन नेटवर्क के फेसबुक पेज पे कहीं भी शिकायत करें, हम हर तरीके से इन शिकायतों का निपटान टाइम बाउंड मैनर में करने की कोशिश कर रहे हैं, और निश्चित रूप से इसके लिए हम वीकेंड्स पर भी हमारा पूरा स्टाफ काम कर रहा है। थैंक यू प्रिया। As you heard him, please to raise the issue on our network, or you can raise it with Pranji, and it will be addressed in a timely manner, timely and effective manner. Definitely. And Pranji, the next question is that a lot of children could be vulnerable to abuse and violence during this lockdown. How can we as a society act to save the children from this violence, and also share NCPCR action on this thing? देखिए, NCPCR का मैंने आपको पहले भी बताया कि we are working on a zero tolerance policy. अगर कहीं से अब्यूज की या बच्चों के हेरासमेंट की कंप्लेंट आती है तो हम उसको टॉलरेट करते ही नहीं है, और कानून देश में पर्याप्त है, सक्षम है, तुरंत FIR लॉन्च होती है, तुरंत जो perpetrators हैं उनको बंद किया जाता है और कानून अपना काम करना शुरू करता है विक्टिम कंपनसेशन के लिए, विक्टिम की मदद के लिए। तो मैंने आपको बताया CRPCs हैं, चाइल्ड लाइन्स हैं, स्पेशल जुवेनाइल पुलिस यूनिट्स हैं, ये सब काम कर रहे हैं। और हमारे पास जो कंप्लेंट्स खासतौर पर सेक्सुअल अब्यूज को लेकर बच्चों की जो आती थी, हमारे पास उतनी रैम्पेंट कंप्लेंट आना कम हुई है। मैं बड़ी जिम्मेदारी से ये बात बता रहा हूँ कि बच्चे घर में हैं तो बच्चे सुरक्षित हैं। तो ये जो एंटी लॉकडाउन नैरेटिव है, ये उसका पार्ट है कि बच्चे घर में असुरक्षित हैं। विश्वास करिए, अभी इस देश में परिवार की, समाज की परंपराएं खत्म नहीं हुई हैं। बच्चों को घर, ये बात सही है कि घर के अंदर बच्चों के साथ अब्यूज होता है, घर के अंदर भी बच्चों के साथ जो है रेप हुए हैं और होते हैं, लेकिन हर घर में हम ये मान के नहीं चल सकते कि बच्चा असुरक्षित ही है और उसको इंस्टीट्यूशनलाइज कर दीजिए। हमारे पास इतने इंस्टीट्यूशन नहीं है, हमको फैमिली के प्रोटेक्टिव एनवायरनमेंट में ही बच्चे को बहुत सुरक्षित रखने के लिए प्रयास करने होंगे, और शिकायत जिस भी तरीके से आए उसको जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी अपनाते हुए इफेक्टिवली काम करना होगा। ये एक दैट इज एक्चुअली अ वंडरफुल थॉट, जीरो टॉलरेंस फॉर एनी इश्यूज दैट कम इन, एंड दैट द चाइल्ड हैज टू ग्रो अप इन दैट फैमिली एनवायरनमेंट वेयर द चाइल्ड इज सेफ, प्रोटेक्टेड, एंड वी हैव टू बिल्ड दैट हेरिटेज फर्दर। The next question, Pranji, is what do you think is the future of education post lockdown? देखिए, post lockdown जो हमारे पास बात हम लोगों ने पहले भी की कि ये जो online सारा का सारा online classes, online पढ़ाई सब कुछ हो रहा है, ये teacher को replace तो नहीं कर सकता, और हमको unit तो school को ही मानना पड़ेगा। सारा कुछ centralize किया जाना बच्चों के फ्यूचर के हिसाब से ठीक नहीं होगा, ऐसा मेरा मानना है। बाकी हम लोग इसके लिए एक्सपर्ट ग्रुप एक कॉन्स्टिट्यूट कर रहे हैं,
जिससे हम सरकारों को, स्टेट गवर्नमेंट्स को खासतौर पे रिकमेंड कर पाए कि किस तरीके से हमको इस पोस्ट लॉकडाउन सिनेरियो में बच्चों की एजुकेशन को कंटिन्यू रखना है और बच्चे इस दौरान किसी भी तरीके से ड्रॉप आउट ना हो। सबसे ज्यादा हमारा जोर जो है इसको लेके वो टीचर पर ही है। टीचर जितने ज्यादा बच्चों के साथ कनेक्टेड रहेंगे, बच्चों का रिटेंशन इंश्योर रहेगा। Thank you, Piran ji. Like you mentioned, the safe, healthy environment at home, and like the next question is actually building on that. So they're saying that what are some of the suggestions you'd like to give to parents and families to help in the development of children during the lockdown? Please, अपने बच्चों से बात करिए। उनसे बात करेंगे, देखिए कोई uniform solution दुनिया में नहीं हो सकता। हर बच्चे की अपनी नीड है, हर बच्चे की अपनी प्रॉब्लम है, हर बच्चे के पास आपकी प्रॉब्लम के लिए अपने सॉल्यूशंस हैं। जैसा प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि ये देश के बच्चे ही हैं जो बालवीर हैं और ये इंश्योर करेंगे कि लॉकडाउन सक्सेसफुल हो, और देश के बच्चों ने ये करके दिखाया है। मैं मानता हूँ कि सबसे बड़ी ताकत लॉकडाउन को सक्सेसफुल करने में बच्चों की है, जिन्होंने अपने माता पिता को, अपने बुजुर्गों को घर में जबरदस्ती रोक कर रखा अपने प्यार से, अपने व्यवहार से। और माँ बाप से मैं केवल यही कहना चाहूंगा कि आपके दिल में अपने बच्चों के लिए प्यार है, उसको व्यवहार में उतारिए। यही वो वक्त है कि आप अपने अपने प्यार को व्यवहार में शामिल करके बच्चों के साथ वक्त गुजारिए ना। ये 10-20-40 दिन का जो लॉकडाउन है, इसमें ही तो सारे बच्चों को जो है एस्ट्रोनॉट्स नहीं बन जाना, इसमें ही सारे बच्चों को जो है दुनिया नहीं चला लेना। आप अपने बच्चों के साथ वक्त गुजारिए, ये मौका ईश्वर ने दिया है अपने बच्चों के साथ जो आपको नहीं मिलता था, तो गुजारिए उसको और उसको एंजॉय करिए। और सारे बच्चों से मेरा एक ही कहना है कि वो खुद तो नहीं निकल रहे हैं घर से, ये उन्होंने तय किया है, लेकिन अपने माता पिता को भी नहीं निकलने देना, बड़े भाई बहन हो, चाचा हो, चाची हो, कोई भी हो, घर से नहीं निकलने देना। और जैसे माता पिता कोशिश करते हैं कि बच्चे रोज स्कूल जाए, बच्चे रोज पढ़ाई करें, ऐसे बच्चों को ये इंश्योर करना है कि माता पिता घर में ही रहें और घर में उनके साथ टाइम स्पेंड। थैंक यू फॉर शेयरिंग दिस हार्टवार्मिंग सेंटीमेंट प्रियांक जी। आई होप इट रीचेस मेनी मोर पेरेंट्स। आवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज अगेन समथिंग दैट यू जस्ट मेंशनड 5 मिनट्स अगो। You spoke about teachers being educators as well as psychologists as well as support systems for children. So the next question asks, how can we work on a model to build educators and educators as teachers will have to take on more roles post the lockdown? देखिए हम लोगों का एक मैनुअल है बच्चों की सेफ्टी सिक्योरिटी को इंश्योर करने के लिए स्कूल में, और फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए तो बहुत ही इफेक्टिवली वो काम कर रहा है। हम लोग अब डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए उसको भी रिवैम्प करने के लिए प्रोसेस स्टार्ट कर रहे हैं, क्योंकि ये समस्या हमारे सामने भी पहली बार ही आई है। तो अब फिजिकल और डिजिटल दोनों इंफ्रास्ट्रक्चर, बच्चों की सेफ्टी, स्कूल की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो फर्स्ट पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट हुए टीचर्स, तो टीचर्स को इनेबल करना, हम लोग ऑलरेडी प्रोसेस में थे और अब उस प्रोसेस को और तेज करने की कोशिश कर रहे हैं कि हम टीचर्स के लिए एक इंटरैक्टिव प्लेटफॉर्म तैयार कर सकें जो डिजिटल हो, जिनमें मूक्स के द्वारा, जिनमें प्रेजेंटेशंस के द्वारा बच्चों की सेफ्टी सिक्योरिटी इंश्योर करने के लिए उनका एक ओरिएंटेशन प्रोग्राम, एक 10-12 घंटे का, जिसके साथ वो जो प्रॉब्लम फेस करते हैं तब वो उसका सॉल्यूशन उसमें देख सकें, हम ये बनाने पर काम। Thank you, Priyanji. Actually, that was our next question as well. What do we do to work on the training and development of teachers when schools reopen? So, like you mentioned, one is the orientation program. देखिए, social distancing की जो बात है, ये हमको कुछ दिन तक अपने साथ अपनी आदत में शुमार करके अब चलना। और सबसे ज़्यादा जब schools की बात आती, schools की बात सबसे पहले इसलिए आनी चाहिए क्योंकि हम सिटीजन्स को ट्रेन तो वहीं कर रहे हैं, जो वो स्कूल में सीखेंगे वैसा ही देश बनेगा। तो सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंस यहाँ पे है
टीचर्स के थ्रू हम सोशल डिस्टेंसिंग कैसे फॉलो करनी है और कैसे ये एक आदत में आए, कैसे इसकी जो प्रॉब्लम्स हैं, जो महामारी है या जो ये ग्लोबल प्रॉब्लम हम लोगों ने फेस की है, उसको लेकर के हम कैसे आगे बढ़ सके, बच्चों को ट्रेन करने के लिए जरूरी है कि टीचर्स के थ्रू ही बच्चों को ये इंफॉर्मेशन डिसिमिनेट की जाए। थैंक यू प्रियम जी, वी आर नियरिंग द क्लोज ऑफ आवर कॉन्वर्सेशन, सो आई वुड रिक्वेस्ट यू टू शेयर योर क्लोजिंग रिमार्क्स एंड एनी काइंड ऑफ सजेशंस एंड थॉट्स दैट यू हैव फॉर ऑल ऑफ अस। देखिए, मेरा ये मानना है कि अपॉर्चुनिटीज हमेशा चैलेंजेस के भीतर छुपी हुई होती है। तो जो भी एनजीओस के लोग बात सुन रहे हैं मेरी, जो खासतौर पे वल्नरेबल चिल्ड्रंस के लिए काम करते हैं, मैंने देश के कई हिस्सों में इस वक्त तक जो मेरी स्टेट चाइल्ड कमीशन के लोगों से बात होती है, बता सकता हूँ कि कई जगहों पे स्ट्रीट चिल्ड्रंस को शेल्टर मुहैया कराने में हम सफल हुए। तो ये जो सीधे स्ट्रीट्स के बच्चों के साथ काम करते हैं उनके लिए है कि अब उन बच्चों को घर पहुंचाने की या उनको परमानेंट शेल्टर देने की तैयारियां हमको शुरू करना चाहिए और बच्चे स्ट्रीट्स में ना रहे, ये एक मौका हमको उसके लिए अब आगे के लिए बनाना चाहिए। ट्रैफिकिंग के लिए हम लोग बहुत इफेक्टिवली काम कर सकते हैं, जो भी अथॉरिटीज हैं वो इंश्योर करें बच्चों का स्कूल्स में उधर रिटेंशन और सोर्सेस को रोकना, इधर प्रिवेंटिव स्ट्रेटेजीज हमको अपनानी पड़ेंगी डेस्टिनेशंस पे, जाहिर है उसके लिए हम लोग काम कर रहे हैं और लगातार कॉन्टेक्ट में अथॉरिटीज के बने रहेंगे। स्कूल्स को डिजिटली और फिजिकली सेफ बनाना है और माता पिता को अपने प्यार को व्यवहार में उतारना है, बस इतनी ही बात। थैंक यू सो मच प्रियांक जी फॉर जॉइनिंग अस। इट हैज बीन अ वंडरफुल कन्वर्सेशन एंड वी आर सो ग्लैड यू टुक आउट दिस टाइम फॉर अस। थैंक यू थैंक यू थैंक यू सो मच।